बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैंने आपको बताना है कि परिंदों को आप कौन सा दाना देते हैं जिसकी वजह से परिंदों को जो है लूज मोशन लग जाते हैं और परिंदे बीमार होते हैं और मर जाते हैं। नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं ताकि मेरे नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये आपके सामने जो है परिंदे आपको जो है नज़र आ रहे होंगे। अगर आपने परिंदे रखे हुए हैं तो सर्दी के अंदर जो है लोग जो है परिंदों को दाना जो इस्तेमाल करवाते हैं, गर्म दाना ज़्यादा डाल देते हैं, गर्म चीज़ें इस्तेमाल करवाते हैं परिंदों को ताकि जो है परिंदों को सर्दी ना लगे। एग फूड देते हैं और उसके बाद कंगनी जो है, लाल कंगनी जो होती है वो आप ज़्यादा इस्तेमाल अगर परिंदों को करवाएंगे तो उससे ये होगा कि जो है परिंदों को जो है लूज मोशन लग जाते हैं और परिंदे जो है बीमार हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं बहुत ज़्यादा। और कई परिंदे जो है बहुत ज़्यादा जब कमज़ोर होते हैं तो वो मरना शुरू हो जाते हैं। तो आपने जो है लाल कंगनी जो है सर्दी के मौसम में इस्तेमाल करवानी है, तो बहुत ज़्यादा जो है इस्तेमाल नहीं करवानी। और बहुत ज़्यादा जो है गर्म चीज़ें जो है वो जो है एक ही दफ़ा इस्तेमाल नहीं करवानी। मतलब आप कंगनी भी डाल रहे हैं, लाल कंगनी बहुत ज़्यादा डाल देते हैं, आप एग फूड देते हैं या और कोई गर्म चीज़ें होती हैं वो इस्तेमाल करवाते हैं। सारी चीज़ें जो है एक ही दफ़ा जो है आपने जो है अपने परिंदों को इस्तेमाल जो है नहीं करवानी। इस तरह जो है आपका जो है नुकसान होगा। परिंदों को जो है मोशन लग जाते हैं, वो पानी की तरह पतली जो है बिठे करते हैं जिसकी वजह से जो है परिंदे बहुत ज़्यादा जो है कमज़ोर हो जाते हैं और कई ठीक हो जाते हैं, मेडिसिन देते हैं तो कई मर भी जाते हैं। इस तरह आपका जो है नुकसान हो जाता है। तो आपने करना क्या है, दवाई जो आपको मैंने बतानी है वो दवाई अगर आप इस्तेमाल करवाएंगे तो इंशाल्लाह आपका नुकसान नहीं होगा। ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, फ्लैजल जो है ये टिक्का मिलता है, ये इस तरह लिक्विड होता है। तो आपने जो करना है, पानी जो है ना आपने 1 लीटर लेना है और 1 सीसी जो है उसके अंदर जो है आपने जो है डालनी है। उसके अंदर वो ये दवाई टिक्के के अंदर भर के 1 सीसी 1 लीटर पानी के अंदर अच्छी तरह उसको हिला लें पानी को। उसके बाद जो है परिंदों को आप जो है दे सकते हैं। ये जो है सिरिंज मिलती है, ये 1 सीसी जो है आपने जो है इसमें से भरनी है और वो पानी के अंदर जो है आपने डालनी है, इस्तेमाल करवानी है। ये आप जो है महीने के अंदर जो है 3 बार जो है इस्तेमाल आप करवा दें, 10 दिन के बाद इस्तेमाल करवा दें इसको। इसका ये फ़ायदा है कि जब परिंदों का कोई भी मसला बनेगा, इसका जो है पेट का, इनको जो मोशन लगते हैं लूज और परिंदे बीमार हो जाते हैं, तो ये जब आप मेडिसिन इस्तेमाल करवाएंगे तो उनके अंदर कुव्वत मुदाफ़ियत जो है परिंदों के अंदर होगी। अगर उनका मसला कोई बनेगा भी तो वो ठीक हो जाएंगे इस दवाई को देने से। जब आप 1 माह के अंदर 3 बार इसको इस्तेमाल करवाएंगे, 10 दिन के बाद इसको इस्तेमाल करवा दें आप। 1 माह में 3 दफ़ा जो है इस्तेमाल करवा दें ताकि आपका परिंदों का मसला ही ना बने, उनको लूज मोशन ना लगे। जब परिंदों को लूज मोशन लगते हैं तो वो कमज़ोर हो जाते हैं, कई जो है ठीक भी हो जाते हैं, कई मर जाते हैं और आपका इस तरह जो है नुकसान होता है। बहुत ज़्यादा परिंदा जो है कमज़ोर हो जाते हैं लूज मोशन लगने की वजह से। तो ये मेडिसिन इंशाल्लाह जब आप इस्तेमाल करवाएंगे तो आपके परिंदों का ये मसला हल हो जाएगा और आपका नुकसान नहीं होगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।